हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे, ज़बरदस्त होंगे। और दोस्तों, अभी मैं नाइट के समय वीडियो शूट कर रहा हूँ, क्योंकि दिन में समय नहीं मिल पाने के कारण से दिन में वीडियो शूट नहीं कर पाया। और अभी मैं रात में शूट कर रहा हूँ। और कुछ आज मंगाया था, ऑर्डर किया था, वो आज आ गया है। देख सकते हैं, ये माइक है दोस्तों, बोया BY-M1 माइक। क्योंकि ऐसने बिना माइक का वीडियो बनाने में बहुत दिक्कत होता है। आउटडोर में वीडियो शूट करने से हवा वगैरह चलता है, वो आवाज़ आता है, नॉइस बहुत ज़्यादा आता है। और कहीं पब्लिक प्लेस में वीडियो बनाने से बहुत बैकग्राउंड में नॉइस आता है, इसलिए इसको लेना पड़ा मेरे को। और इसका वायर बहुत लंबा है, इसी कारण से मेरे को इसको लेना पड़ा। चलिए इसको खोल के दिखाते हैं और इसका ऑडियो टेस्ट भी करते हैं। अभी जो ऑडियो सुन रहे हैं, जो वॉइस सुन रहे हैं, ये फ़ोन का है। तो चलिए इसका अनबॉक्सिंग करते हैं और क्या क्या है देखते हैं, और उसके बाद इसका आवाज़ का भी टेस्टिंग करते हैं। तो वीडियो में बने रहिए। चलिए इसको जो फटाफट खोलते हैं, देखते हैं क्या क्या इसमें आया है। तो दोस्तों देख सकते हैं, ये बोया BY-M1 माइक, इसका बाहर का व्यू देख सकते हैं। देख सकते हैं इतना ये मिलता है, छोटा सा पैकेट। इसी के अंदर है जो कुछ, और इसमें भी कुछ है। भाई इसके अंदर देखते हैं क्या क्या है। ये देख सकते हैं कुछ डॉक्यूमेंट्स, इसको साइड में रखते हैं। स्टिकर वगैरह देख सकते हैं, स्टिकर बोया, इसको भी साइड में रखते हैं। देख सकते हैं इसके अंदर है ये कनेक्टर, जो कि कैमरा DSLR वगैरह में इसका यूज़ करते हैं। इसको लगा के मतलब उससे कनेक्ट करते हैं DSLR से। इसको साइड में रखते हैं। ये देख सकते हैं एयर फिल्टर, जो हवा सब का जो नॉइस आता है उसको कैंसिल करने के लिए रुई। और इसमें है छोटा सा क्लिप, देख सकते हैं। इसको भी अभी रखते हैं साइड में। ये है सेल बैटरी, देख सकते हैं, इसको भी साइड में रखते हैं। और देख सकते हैं माइक, बोया BY-M1 माइक, देख सकते हैं कितना लंबा वायर है दोस्तों। देख सकते हैं 20 फीट लंबाई में है ये वायर, जो कि काफ़ी अच्छा है। ये वीडियो को आप रख के शूट करते हैं, कैमरा कहीं आपका दूर है और आप कहीं कुछ दिखाना चाहते हैं तो आप बड़ी आसानी के साथ दिखा सकते हैं। और देख सकते हैं ये पूरा मेटल से बना हुआ है, देख सकते हैं। और ये भी मेटल से बना हुआ है। तो चलिए इसको कनेक्ट करके सुनाते हैं आप लोगों को इसका ऑडियो कैसे है। तो चलिए फटाफट इसका सेटिंग करते हैं। तो फटाफट इसको खोलते हैं, इसको क्लिप को लगा लेते हैं। इसको सिंपली ये नीचे यहाँ पर इसको लगाना है क्लिप को। तो इसको प्रेस करने से लग गया, देख सकते हैं। उसके बाद एयर फिल्टर को भी लगा लेते हैं, इसको ऊपर साइड ऐसे, देख सकते हैं बड़ी आसानी के साथ ये इसमें सेट हो गया। उसके बाद इसको अपना कॉलर में इस टाइप से कुछ ये टाइप से कर देना है, इस टाइप से। उसके बाद इसको जो है फ़ोन से कनेक्ट करते हैं। तो गाइस, अभी जो आप लोग ऑडियो सुन रहे हैं ये माइक का है, बोया BY-M1 माइक का। पता नहीं आवाज़ कैसे आ रहा होगा, जो कि वीडियो बाद में देखने से ही मुझे पता चलेगा। वो आप लोगों को पता चल रहा होगा कि ऑडियो कैसे आ रहा है, आप लोगों को फ़र्क नज़र आ गया होगा। तो ये था माइक। और यदि आप कैमरा में यूज करते हैं तो इसमें सेल लगाना पड़ेगा। ये देख सकते हैं, इसमें आप लोग को खोल के इसमें बैटरी लगाना पड़ेगा। बैटरी दिया है, ये बैटरी को लगाना पड़ेगा। और इसमें मोड दिया गया है, कैमरा मोड और
स्मार्टफोन मोड। कैमरा मोड में प्रेस करने के लिए इसको ऊपर साइड प्रेस करना पड़ेगा और स्मार्टफोन मोड में नीचे साइड। बेसिक से जानकारी था। और दोस्तों एक चीज़ और मंगाया हूँ मैं, देख सकते हैं ये सेल्फी स्टिक है, इसको मंगाया हूँ वीडियो बनाने के लिए, क्योंकि हाथ से जब वीडियो शूट करते हैं तो काफ़ी ऐसे ऐसे हिलता है दोस्तों, इसलिए इसको भी ले लिया हूँ दोस्तों। तो चलिए आज का व्लॉग यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।